तो दोस्तों आज हमारे 100 एपिसोड चैलेंज का 48वां एपिसोड है, जिसमें हम ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में जानेंगे। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट घने और गर्म वर्षावन है जो उष्णकटिबंधीय वर्षावन जलवायु में होते हैं, जहां कोई शुष्क मौसम नहीं होता है। सभी महीनों में औसत वर्षा कम से कम 60 मिलीमीटर होती है। वर्षावन आमतौर पर भूमध्य रेखा के 10 डिग्री उत्तर और दक्षिण के बीच पाए जाते हैं। वे उष्णकटिबंधीय वन पायों का एक उपसमूह है जो लगभग 28 डिग्री अक्षांशों, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच भूमध्य रेखा क्षेत्र में भीतर होते हैं। उष्णकटिबंधीय वर्षावन एक प्रकार के उष्णकटिबंधीय नम चौड़ी पत्ती वाले जंगल हैं, जिनमें अधिक व्यापक मौसमी उष्णकटिबंधीय वन शामिल है। तो दोस्तों, ऐसे फैक्ट जानने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।